दोस्तों, ये देखिए एक नया प्रोडक्ट लेके फिर से आपके बीच में हाजिर हुआ हूँ। इसे ले ओवर बैंड या तो हड्डी बोला जाता है। आप किसी दुकानों पे ले ओवर बैंड बोलेंगे तो मोस्टली बहुत से दुकानदार नहीं समझ पाएंगे, पर हड्डी बोलोगे तो आपको फटाक से देंगे। ये भी मल्टीपल साइज में मार्केट में अवेलेबल रहता है। ये किसी अदर पाइप, इसका उपयोग इसलिए किया जाता है कि किसी अदर पाइप को जॉइंट के ऊपर से लेना है, जॉइंट करना है, तो इसके नीचे से पाइप जा सकता है और ये दूसरे पाइप का कनेक्शन आगे पोस्टपोन कर सकता है।